ये है गाइस गेमिंग कीबोर्ड। जैसे कि देख पा रहे होंगे आप लोग, मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। हर एक कीबोर्ड की बटन पे गाइस लाइटिंग दिया गया है। लाइटिंग की वजह से गाइस काफ़ी खूबसूरत लगता है एक कीबोर्ड देखने में। और देखिए गाइस कितना अच्छा लग रहा है कीबोर्ड देखने में। हर एक कीबोर्ड की बटन में गाइस लाइटिंग दिया गया है। जैसे कि गाइस फिलहाल मैं आपको रोशनी के अंदर दिखा रहा हूँ कीबोर्ड, जिस वजह से गाइस इस तरह का कुछ दिख रहा है। अगर गाइस मैं अंधेरा करके आपको दिखाऊंगा कीबोर्ड, तब तो गैस और भी अच्छा लगेगा। फिलहाल गैस अभी रोशनी में पहले देख लीजिए कीबोर्ड का डिजाइन कुछ इस तरह का है, जैसे कि आप लोग देख पाएंगे। मुझे तो गैस काफ़ी अच्छा लग रहा है कीबोर्ड का लुक। आपको कैसा लग रहा है गैस कीबोर्ड देख के? अगर गैस ये वीडियो पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, जरूर लाइक कीजिएगा वीडियो को। और चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके ऑल पे क्लिक जरूर कीजिएगा। तो फिर चलिए गैस हम लोग वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। जैसे कि गाइस आप लोगों ने कीबोर्ड का डिज़ाइन देख ही लियो, रोशनी में कैसा दिखता है कीबोर्ड। और ये रहा गाइस गेमिंग माउस। जैसे कि देख पा रहेंगे माउस की ऊपर नीचे भी लाइटें लगा हुआ है। और ये है एक छोटा सा मिनी वाला मॉनिटर जो फिलहाल अभी इस्तेमाल कर रहा हूँ। और गाइस साथ में देख सकते हो एक ईयरफोन है, जो गाइस काफ़ी खूबसूरत है ईयरफोन देखने में, और कीबोर्ड के साथ रखा हुआ है। जैसे कि गैस मैं सिर्फ कीबोर्ड का खूबियाँ आपको बता रहा हूँ, क्योंकि गैस कीबोर्ड देखने में इतना अच्छा लग रहा है तो कीबोर्ड का गैस खूबियाँ बता के नहीं रह पाया, इसलिए गैस ज़्यादा ही कीबोर्ड का मैं कुछ तारीफ कर लिया। साथ में माउस और हेडफोन रखा है, जैसे कि आप देख पाएंगे टेबल पे। और चलिए गैस हम लोग कुछ और दिखाते हैं आप लोगों को जो गैस वेरी स्पेशल है। जैसे कि ऊपर देख पाएंगे कीबोर्ड का जो बक्सा है ऊपर पड़ा हुआ है, और गैस ये कुछ मतलब कूलर फैन वगैरह का जो बक्सा है वो है, माउस का बक्सा है, प्रोसेसर का बक्सा वगैरह नीचे साइड में रखा गया है, ग्राफिक्स कार्ड का बक्सा साइड में रखा गया है। ओके, और गैस इसी तरह का गैस ईपीएस वगैरह का भी बक्सा रखा गया। ऊपर एक मॉनिटर पड़ा हुआ है, जैसे कि आप लोग देख पाएंगे छोटा वाला एक एलसीडी है गैस। ओके, तो चलिए साइड में दिखाते हैं और क्या देखने के लिए मिलते हैं। जैसे कि गैस मैं फाइनली अभी रिवील कर दिया सीपीयू को। जैसे कि देख सकते हो सीपीयू के अंदर कितने सारे फैन लगा हुआ है, जैसे कि कूलर फैन आप देख पाएंगे, और कितना अच्छा एक लाइटिंग आ रहा है आप देख पाएंगे। और गैस यहाँ पर 2 ग्राफिक्स कार्ड भी लगा हुआ है इस सीपीयू में। और ये देख सकते हो गैस ऊपर वाला हिस्सा में आपको दिखा रहा हूँ, जैसे कि देख सकते हो इस पीसी में गैस 2 ग्राफिक्स कार्ड लगा हुआ है, जैसे कि मैं आपको दूर से दिखा रहा हूँ, आप देख पा रहे होंगे। ये है गैस एक छोटा सा मिनी वाला सेटअप। आपको गैस कैसा लगा वीडियो देख के मुझे पता नहीं, कमेंट में जरूर बताइएगा। आपको मैं गैस दूर से भी दिखाया हूँ, नज़दीक से भी दिखाया हूँ, जैसे कि आप लोगों ने देखा है। देखिए गैस मैं फिर से आपको कीबोर्ड दिखाने लग गया हूँ गैस, क्योंकि कीबोर्ड इतना अच्छा है गैस बता के नहीं बोल सकता। जितना तारीफ करूँ उतना ही कम है। जैसे कि अंधेरा में आप देख पा रहे कीबोर्ड देखने में कैसे लग रही है। गैस अंधेरा में आपको कीबोर्ड दिखा रहा हूँ, रोशनी में फिलहाल गैस में अभी आपको कीबोर्ड नहीं दिखा रहा हूँ, अभी अंधेरे में दिखा रहा हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे अंधेरे में कीबोर्ड देखने में कितना अच्छा लगता है, जैसे कि गैस देख पा रहे देखिए गैस कितना खूबसूरत लग रहा है अंधेरे में कीबोर्ड देखने में। तो गैस आप लोगों ने अंधेरे में कीबोर्ड तो देख लिए होंगे, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। अभी गैस अंधेरे में आपको मॉनिटर भी दिखाऊंगा, और साथ में गैस मैं आपको सीपीयू को भी दिखाऊंगा। ठीक है, तो सीपीयू देखने में कैसा लगता है गैस वो भी दिखाऊंगा अंधेरे में। तो लाइटिंग की वजह से गैस काफ़ी खूबसूरत लग रहा है कीबोर्ड देखने में, जैसे कि देख पड़ेंगे। देखिए गैस कितना अच्छा लग रहा है, कितना बेहतरीन लग रहा है देखने में। जैसे कि देख सकते हो कीबोर्ड में अभी सारे के सारे लाइट ऑन हो चुका है, और बहुत ही खूबसूरत लग रहा है अभी देखने में। तो जितना गैस लाइटिंग आता है उतना ही ज़्यादा अच्छा लगता है कीबोर्ड देखने में, लाइटिंग की वजह से। सारे के सारे खेल गैस लाइटिंग की वजह से, लाइटिंग नहीं होता तो गैस देखने में अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि गैस ये एक गेमिंग कीबोर्ड है, जिसलिए गैस काफ़ी खूबसूरत लगता है लाइटिंग की वजह से। चलिए गैस और कुछ मैं आपको दिखाऊंगा अभी। तो गैस देख सकते हो ये मॉनिटर गैस छोटा वाला मॉनिटर है, ज़्यादा बड़ी मॉनिटर नहीं है। जैसे कि देख पा रहे छोटा वाला एक मॉनिटर है गैस। देख पा रहे माउस को अंधेरे में अगर देखेंगे तो कुछ इस तरह का दिखता है, माउस का लाइटिंग वगैरह इस तरह का है, और कितना अच्छा लग रहा है आप देख पा रहे माउस को। आपको देखने में कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। तो देख सकते हो हेडफोन भी मैं आपको दिखा दिया। तो गैस चलिए मैं आपको अभी दिखाऊंगा सीपीयू को अंधेरे में देखने में किस तरह से दिखता है। जैसे कि आपको मैं दिखाना चाहूँगा सीपीयू को अंधेरे में देखने में कितना मज़ा आता है। देख सकते हो सीपीयू में आपको दिखा रहा हूँ अंधेरे में, जैसे कि देख पा रहे कितना अच्छा लग रहा है गैस। आपको गैस ज़्यादा अच्छे लग रहे होंगे कूलर फैन देखिए, क्योंकि गैस ये जो फैन है काफ़ी अच्छा लगता है गैस देखने में बिना रोशनी की। अंधेरे में गैस जो इसका लाइटिंग है काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। डिजाइन का यहाँ पर कलर होता है, जिस वजह से काफ़ी खूबसूरत लगता है। यहाँ पर 2 ग्राफिक्स कार्ड लगा हुआ है गैस। और इस पीसी का खूबियाँ गाइस हम बताएंगे, आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, और 2 करोड़ का पीसी नहीं है गाइस, उससे कम है। तो आप लोगों को गाइस कैसा लगा ये पीसी देख के मुझे पता नहीं, कमेंट में ज़रूर बताएं। साथ में गाइस आप लोग क्या कहते हो
मुझे इस तरह का पीसी बिल्ड करना चाहिए क्या नहीं चाहिए वो भी बता देना कमेंट में। इस पीसी के बारे में गाइस ना आपको रैम के बारे में बताओ, ना गाइस ग्राफिक्स कार्ड के बारे में बताओ सही से, ना गाइस प्रोसेसर के बारे में बताओ, सिर्फ गाइस मैं आपको पीसी दिखाऊँ। गाइस अगर इस पीसी के बारे में आपको डिटेल में जानना है तो कमेंट में बता देना, मैं इसके ऊपर ट्यूटोरियल वीडियो लेके आऊँगा आपके लिए। गाइस कैसा लगा आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएंगे। वीडियो पसंद आएंगे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को ऑन करके ऑल पे क्लिक करें। तो अभी के लिए दीजिए गाइस इजाजत, मैं मिलता हूँ आप लोगों के साथ में फिर से किसी और एक न्यू दिलचस्प वीडियो के साथ। तब तक के लिए गाइस गुड बाय।